Hello kids, welcome back. I am Vandana and we are learning Computer of Class 8 by BrainRoot series. And here is your book, Cyber Creators. Today we are going to start with chapter number 1 and the name is Networking Concepts. So yes, we are going to learn about different concepts related to networking here. So in this chapter, you will learn what is a computer network. Now, types of network, network architecture, network topology or configuration, usefulness of networking, network components, transmission media, network security. So these are all topics we are going to cover in this chapter. I hope that you are excited to learn. And before that, let's do this activity. So here, name the symbols of transfer. Name the symbol of transfer. The symbols do indicate. So yahan pe kuch symbols bane hain, aapko inke naam batane. So first one is Bluetooth and the next one you have to identify. So what is a computer network? Computer network kya hota hai? So when a number of computers are connected in order to communicate or share information, they form a network and this is defined as computer network. So computer network kya hai? Jab bahut sare computers ko ek saath connect kar diya jata hai, jod diya jata hai, communicate karne ke liye, information ko share karne ke liye. So isse hi to hum computer network kehte hain. Network. Internet is an example of computer network. तो यहाँ पे एक example भी दिया गया है आपको computer network का, वो है internet. So ये एक example है computer network का. And the purpose of computer network is to build communication between computers. और इसका जो main purpose है वो क्या है? एक इसका जो network है वो होता है communication को build करना computers के बीच में. This communication includes, ये जो communication है इसमें क्या होता है, data को exchange किया जाता है, information को exchange किया जाता है, किसकी मदद से, software applications की मदद से जो कि उस computer में install होते हैं. अब ये जो computer network है, ये जो है बनता है दो या उससे ज़्यादा computers के बीच में, दो से ज़्यादा computer उनके बीच में ही network बनता है. और ये नेटवर्क या जो ये कंप्यूटर है वो कहाँ होने चाहिए? किसी रूम में, किसी बिल्डिंग में, किसी टाउन में, किसी सिटी में या फिर ग्लोब में, कहीं भी. मींस हमारे अर्थ पे कहीं भी वो कंप्यूटर हो, ये नेटवर्क बन सकता है. ये जो कंप्यूटर नेटवर्क है इसे हम, इट कैन ऑल्सो इंक्लूड पेरिफेरल डिवाइसेज. इसमें बहुत सारे डिवाइसेज को भी इंक्लूड किया जा सकता है, जैसे प्रिंटर, स्कैनर, ये डिवाइसेज भी इसमें कनेक्ट करके हम इसे इंक्लूड कर सकते हैं इस नेटवर्क में. ये जो कंप्यूटर है या जो डिवाइसेस हैं इस नेटवर्क में, दैट ओरिजिनेट, रूट एंड टर्मिनेट द डेटा आर कॉल्ड नोड्स. ये जो डिवाइसेस लगते हैं इस कंप्यूटर में, इन्हें हम नोड्स कहते हैं. द कंप्यूटर इज अ नेटवर्क एंड कैन वर्क इंडिपेंडेंटली एंड कम्युनिकेट विथ ईच अदर. ये जो कंप्यूटर है ये एक नेटवर्क है जो इंडिपेंडेंटली वर्क करता है और एक दूसरे के साथ कम्युनिकेट कर सकता है अलग अलग नोड्स की मदद से. सो ये जो कंप्यूटर है ये कम्युनिकेट कर सकते हैं एक दूसरे के साथ क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा इंडिपेंडेंट होते हैं. एंड होस्ट सच एज पर्सनल कंप्यूटर, मोबाइल फोन, सर्वर, नेटवर्किंग हार्डवेयर आर द डिफरेंट टाइप्स ऑफ नोड. अब यहाँ पे कुछ नोड्स के भी एग्जांपल दिए गए हैं, जैसे कि पर्सनल कंप्यूटर हो गया, मोबाइल हो गया, ये क्या है? ये नोड्स हैं जो एक दूसरे से कंप्यूटर्स को कनेक्ट करते हैं. सो दीज कंप्यूटर्स आर इंटरकनेक्टेड थ्रू डिफरेंट मीडिया. ये जो कंप्यूटर्स हैं अलग अलग मीडिया के थ्रू एक दूसरे से कनेक्टेड हैं, जैसे कि केबल हो गया, टेलीफोन लाइन हो गया, रेडियो वेव हो गया, इंफ्रारेड लाइट बीम हो गया. एंड एवरी नेटवर्क हैज़ अ कंट्रोल सेंटर विच अलाउज द डिफरेंट नोड्स ऑफ कम्युनिकेशन. और हर एक नेटवर्क में आपको एक कम्युनिकेशन सेंटर मिलेगा जो इन सब के बीच में कम्युनिकेशन को पॉसिबल करता है. Now children, network can be of two types. ये दो तरीके के हो सकते हैं. पहला है intranet और दूसरा है internet. So intranet is, it refers to a network that is private to an organization. So intranet क्या है? ये एक ऐसा network है जो किसी एक organization का private network है. और internet क्या है? This network is open to all. ये सबके लिए open है. And anyone can connect to it. कोई भी इससे connect कर सकता है. तो ये है difference इन दोनों के बीच में. Intranet वो जो अपने कोई private organization अपने लिए लगाता है और internet सब के लिए है. Now let's learn about the usefulness of network. अब कैसे ये हमारे लिए useful हैं?
सो देर आर मेनी एडवांटेजेस, बहुत सारे एडवांटेजेस हैं इस नेटवर्क के, एंड कुछ यहाँ पे दिए गए, जैसे कि ये क्या है, ये कॉस्ट इफेक्टिव है. क्या है ये? कॉस्ट इफेक्टिव. सो बिसाइड सॉफ्टवेयर हार्डवेयर डिवाइसेज सच एज प्रिंटर स्कैनर मॉडर्न कैन बी शेयर्ड बाई ऑल द कंप्यूटर्स ऑन अ नेटवर्क. सो यहाँ पे क्या होता है कि ये जितने डिवाइसेज है, सॉफ्टवेयर हार्डवेयर डिवाइसेज प्रिंटर स्कैनर मॉडर्न, ये सब जो है एक से ज़्यादा कंप्यूटर्स यूज कर सकते हैं इस नेटवर्क की वजह से. सो दस ये क्या करता है, ये काफ़ी ज़्यादा अमाउंट में पैसे को सेव करता है और बार बार एक ही चीज़ को खरीदने की ज़रूरत नहीं होती. ये एक डिवाइस कई सारे कंप्यूटर से कनेक्ट हो जाता है और यूज़ किया जा सकता है. नेक्स्ट है अचीव बैकअप. ये बैकअप को अचीव करने के भी काम में आता है. सो सपोज अ कंप्यूटर इन अ नेटवर्क फेसेस सम टेक्निकल इशू. अगर मान लेते हैं किसी कंप्यूटर में कोई टेक्निकल इशू आ जाता है, हार्डवेयर फेलियर हो जाता है या फिर कुछ और हो जाता है, तो ऐसे केस में क्या होता है, जो दूसरा कंप्यूटर होता है उस नेटवर्क में, वो उस कंप्यूटर के जितने भी बैकअप वगैरह है, जितना भी लॉस डेटा है, उन सबको रिकवर कर लेता है. नेक्स्ट कम्स एक्ट एज अ कम्युनिकेशन टूल. ये एक कम्युनिकेशन टूल के रूप में भी यूज़ किया जाता है. ये काफ़ी ज़्यादा कन्वीनियंट होता है किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में बातचीत करने के लिए या किसी भी तरीके की कम्युनिकेशन को कैरी ऑन करने के लिए. एंड इट हैज़ मेनी ब्रांचेज एट डिफरेंट लोकेशन. और इसके बहुत सारे आपको ब्रांचेज भी मिलेंगे अलग अलग लोकेशंस पे. अगला आता है प्रोवाइड ईजी एक्सेस टू रिमोट डेटाबेस. ये क्या करता है, आपको जो है काफ़ी अच्छा एक्सेस दे देता है. जो छोटा मोटा डेटाबेस है उससे भी आप इसमें ये हेल्प करता है एक्सेस करने में. सो फॉर एग्जांपल वन कैन इंस्टेंटली बुक रेलवे और एयरलाइन टिकट फ्रॉम एनीवेयर. आपको अगर टिकट बुक करनी हो, चाहे वो आप एरोप्लेन की बुक कर रहे हो, चाहे आप रेलवे की कर रहे हो, आपको जो है वहाँ रेलवे स्टेशन या एयरपोर्ट जाने की ज़रूरत नहीं है, आप घर बैठे बैठे भी कर सकते हो. तो ये क्या करता है, चीज़ों को जो है इजीली एक्सेस करने में हेल्प करता है और ये हमारा टाइम और एफर्ट दोनों ही बचाता है. नेक्स्ट है लेड टू एक्सेलरेटेड एफिशिएंसी. ये जो है एफिशिएंसी को एक्सेलरेट करता है. इट अलाउज द अपग्रेडेशन ऑफ सॉफ्टवेयर एंड डेटा फ्रॉम अ सिंगल पॉइंट. सो एक जगह से ही हम डेटा को अपडेट कर सकते हैं, सॉफ्टवेयर को अपडेट कर सकते हैं और दस एनहेंसिंग द एफिशिएंसी ऑफ द होल वर्किंग सिस्टम. और जो एफिशिएंसी है पूरे वर्किंग सिस्टम का वो भी इससे बढ़ जाता है. नेक्स्ट है क्या, ये रिड्यूस करता है द नीड ऑफ हार्ड कॉपीज. अब इसकी वजह से आप कह कर सकते हो, मींस आपके पास सॉफ्ट कॉपी है, आपको बार बार किसी चीज़ की हार्ड कॉपी बनाने की या प्रोड्यूस करने की ज़रूरत नहीं है. तो ये क्या करता है, ये सेव करता है चीज़ों को. एंड सॉफ्ट कॉपी जो है काफ़ी है, आपको कहीं भी अगर शेयर करनी है आप वो शेयर कर दीजिए, जिससे जो है हार्ड कॉपी आपको ज़्यादा नहीं निकालनी पड़ेगी. तो क्या होता है, वेस्टेज कम होता है. अगला है रियल टाइम डिलीवरी. रियल टाइम डिलीवरी क्या है, वन कैन इंस्टेंटली शेयर डेटा एंड इन्फॉर्मेशन अक्रॉस द ग्लोब. सो रियल टाइम डिलीवरी में क्या होता है, जो भी इन्फॉर्मेशन है ऑन द स्पॉट आप कहीं भी भेज सकते हो, आप दुनिया में कहीं भी हो. Now let's learn about the types of network. अब किस किस तरीके के नेटवर्क होते हैं. सो ये जो कंप्यूटर नेटवर्क है उसे जो है बहुत सारी कैटेगरीज में डिवाइड किया गया है उनके ज्योग्राफिकल फीचर्स या फिर एरियाज की वजह से. और बहुत सारे जो कैटेगरीज है यहाँ पे वो दिए गए हैं. पहला आता है पर्सनल एरिया नेटवर्क, जिसे हम पैन कहते हैं. सो पैन क्या करता है, ये अलाउ करता है कम्युनिकेशन डिवाइसेस के बीच में, जैसे कि आपका पर्सनल कंप्यूटर हो गया, मोबाइल हो गया, डिजिटल कैमरा हो गया, पर्सनल डिजिटल असिस्टेंस हो गया, टैबलेट हो गया, इन सब के बीच में कम्युनिकेशन को इजी कर देता है ये जो नेटवर्क है. ये एक ऐसा नेटवर्क है जो छोटे एरिया को कवर करता है 10 मीटर के अंदर आप कह सकते हैं. और ये जो है काफ़ी ज़्यादा यूज़ किया जाता है फाइल्स को ट्रांसफ़र करने के लिए, ईमेल्स को भेजने के लिए, इमेजेस ऑडियो वीडियो फाइल्स को भेजने के लिए. पैन कैन ऑल्सो कैन बी ईजिली सेट अप बिटवीन टू डिवाइसेस. तो पैन जो है ईजिली जो है दो डिवाइसेस के बीच में सेट किया जा सकता है. एंड इट इज़ बिल्ट यूजिंग USB केबल. और इसे USB केबल के थ्रू जो है बिल्ट इन किया जाता है या फिर ब्लूटूथ वायरलेस मीडिया के थ्रू भी इसे बिल्ट किया जा सकता है. तो ये आप देख सकते हो, एग्जाम्पल आपके सामने है पैन का. नाउ द नेक्स्ट वन इज लोकल एरिया नेटवर्क, जिसे हम लैन कहते हैं. So in LAN, two or more computers are peripheral devices are connected with in a room. So एक room के अंदर जो है कुछ devices को आपस में connect किया जाता है, interconnect किया जाता है.
किसी बिल्डिंग के अंदर कनेक्ट किया जाता है या फिर किसी छोटे से स्कूल कैंपस या फिर किसी और कैंपस के अंदर इसे कनेक्ट किया जाता है। लैन क्या करता है, काफ़ी ज़्यादा बड़ा जो एरिया है उसे कवर करता है, कुछ किलोमीटर्स तक कवर करता है और यूजुअली लिंक द डिवाइसेस इन दैट एरिया विथ वाईफाई और वायर्स। अब वहाँ के जो डिवाइसेस है उसे वाईफाई या फिर वायर्स से वो कनेक्ट करता है। लैन इज ओन एंड कंट्रोल्ड बाय अ सिंगल पर्सन और एन ऑर्गेनाइजेशन। लैन जो है कोई भी एक सिंगल पर्सन या फिर ऑर्गेनाइजेशन इसे ओन करता है, इसलिए ये जो है प्राइवेट होता है नेचर में। एन ऑफिस बिल्डिंग और अ कंपाउंड इज एन इंस्टीट्यूशन यूजुअली कंटेन्स अ सिंगल लैन। सो कोई ऑफिस हो गया या स्कूल बिल्डिंग हो गया वहाँ पे आपको लैन मिलता ही है। नेक्स्ट बारी आती है मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क, जिसे हम मैन कहते हैं। एज द नेम सजेस्ट मैन इज अ लार्ज नेटवर्क दैन लैन। जैसा कि आपको यहाँ पे नाम दिख रहा है मैन, ये क्या है मेट्रोपॉलिटन एरिया मीन्स काफ़ी बड़े एरिया को कवर करता है। तो इसको अगर हम लैन से कंपेयर करें तो लैन लोकल एरिया के होता है, लेकिन मैन जो है काफ़ी बड़े नेटवर्क के लिए होता है, एरिया के लिए होता है। ये काफ़ी सारे डिवाइसेस को कनेक्ट करता है एंड विच आर लोकेटेड इन अ ज्योग्राफिकल सेपरेट एरिया। ये जो एक ज्योग्राफिकल एरिया है आप कह सकते हो एक सिटी, वहाँ तक के एरियाज को ये कवर करता है। मैन जो है कवर करता है एरियाज को जो कि कुछ 100 किलोमीटर्स तक दूर होते हैं किसी भी सिटी में, और मैन जो है हाई स्पीड नेटवर्क शेयरिंग को इनेबल करता है और ये ग्रुप ऑफ इंस्टीट्यूट्स में यूज़ किया जाता है, ऑर्गेनाइजेशंस में यूज़ किया जाता है, ब्रांचेस बैंक के ब्रांचेस में यूज़ किया जाता है जो कि उसी शहर में होते हैं। इसके अलावा भी बहुत सारे फ़ायदे हैं मैन के, और आप देख सकते हो मैन जो है कैसे जो है काफ़ी बड़ा एरिया इसमें कवर कर रहा है। नेक्स्ट आता है वाइड एरिया नेटवर्क, जिसे हम वैन कहते हैं। सो वैन क्या करता है, ये कनेक्ट करता है दो या उससे ज़्यादा कंप्यूटर्स को जो कि थोड़ी थोड़ी दूरी पे होते हैं एंड दे आर इंटरकनेक्टेड थ्रू टेलीकम्युनिकेशन और सैटेलाइट सिग्नल। इन्हें जो है सैटेलाइट सिग्नल या फिर टेलीकम्युनिकेशन के थ्रू जो है कनेक्ट किया जाता है। द यूज़ ऑफ वैन इज़ मेजरली रिस्ट्रिक्टेड टू लार्ज एस्टेब्लिशमेंट्स एंड गवर्नमेंट एजेंसीज। ये जो वैन का जो यूज़ है ये बड़े बड़े गवर्नमेंट एजेंसीज में या बड़े बड़े लार्ज एस्टेब्लिशमेंट्स मीन्स लार्ज कंपनीज में इसको जो है लगाया जाता है एंड इवन अक्रॉस द ग्लोब। और भले आप कहीं भी किसी कंट्री में रहते हो, किसी कॉन्टिनेंट में रहते हो या ग्लोब में कहीं भी रहते हो। सो इट यूजेस पब्लिक टेलीकम्युनिकेशन मीडिया टू ट्रांसफर डेटा। ये क्या करता है, पब्लिक टेलीकम्युनिकेशन मीडिया को यूज़ करता है डेटा को ट्रांसफ़र करने के लिए। अब जो ATMs होते हैं या जो कस्टमर सर्विस होते हैं या फिर मल्टीनेशनल बैंक होते हैं वो क्या करते हैं, वैन पे ही डिपेंडेंट होते हैं और इसको यूज़ करते हैं डेटा को ट्रांसफ़र करने के लिए। अब बारी आती है नेटवर्क कॉम्पोनेंट्स, तो अब हम पढ़ेंगे क्या होते हैं नेटवर्क कॉम्पोनेंट्स। टू सेट अप वायर्ड नेटवर्क इन अ ग्रुप ऑफ कंप्यूटर्स फॉर डेटा शेयरिंग सम एडिशनल कॉम्पोनेंट्स सच एज इंटरफेस कार्ड एंड अदर इक्विपमेंट्स आर ऑल्सो रिक्वायर्ड। सो अगर आप सेटअप करना चाहते हैं वायर्ड नेटवर्क को किसी भी ग्रुप ऑफ कंप्यूटर्स में डेटा शेयरिंग के लिए या किसी और कॉम्पोनेंट के लिए, तो ऐसे में क्या होता है, आप जो है इंटरफेस कार्ड्स को यूज़ करते हैं, दूसरे इक्विपमेंट्स को यूज़ करते हैं and the hardware components that are required for establishment wired network are given below. अब यहाँ पे कुछ क्या क्या चीज़ें आपको चाहिए इसे establish करने के लिए इस network को, आप जो है यहाँ पे हम पढ़ेंगे। So पहली चीज़ जो हमें चाहिए वो है network infrared card, जिसे NIC भी कहते हैं। This is the network infrared card, आप देख सकते हो motherboard है यहाँ पे। So ये जो card है इसमें आपको interconnections मिलते हैं नेटवर्क्स और कंप्यूटर के बीच में, जिसे हम नोड्स कहते हैं। अब जो ज़्यादातर जो कंप्यूटर होते हैं, जो मदरबोर्ड होते हैं, उसमें पहले से ही इनबिल्ट नेटवर्क इंटरफेस कार्ड आने लगे हैं। ये क्या करते हैं, इन्हें यूज़ किया जाता है कनेक्ट करने के लिए कंप्यूटर को किसी भी नेटवर्क से, ताकि जो है इनेबल कर सके पार्टिसिपेशन इन द नेटवर्क कम्युनिकेशन, ताकि जो है वो कंप्यूटर जो है नेटवर्क कम्युनिकेशन में पार्टिसिपेट कर पाए। नेक्स्ट कम्स नेटवर्क केबल। अब हम बात करेंगे नेटवर्क केबल की, आप देख सकते हो ये केबल है आपके सामने। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं रजिस्टर जैक 4.5, जिसे RJ 4.5 इज अ
8 वायर नेटवर्क केबल, ये 8 वायर नेटवर्क केबल है एंड इट इज कनेक्टेड विद अ कॉमनली यूज विच इट इज अ कनेक्टर विच इज कॉमनली यूज टू लिंक नेटवर्क इंटरफेस कार्ड. ये एक ऐसा कनेक्टर है जिसे बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाता है NIC को कनेक्ट करने के लिए विथ द हब. हब को और NIC को इंटरकनेक्ट करने के लिए आपको नेटवर्क केबल रजिस्टर्ड जैक 45 की ज़रूरत पड़ती है. इट इज़ ऑल्सो यूज टू कनेक्ट एंड ट्रांसफर डेटा एंड इन्फॉर्मेशन बिटवीन कंप्यूटर एंड स्विच. तो ये क्या करते हैं, इसे यूज़ किया जाता है डेटा को ट्रांसफर करने के लिए कंप्यूटर और स्विच के बीच में. Now let's do this exercise, children. Identify the following types of network and write their names. तो यहाँ पे कुछ networks दिए गए हैं, इनके pictures अभी हमने पीछे देखे हैं. आपको क्या करना है, इन्हें identify करना है और इनके name लिखने हैं. Next comes hub. So it is a network device which connects computer and computing devices. ये एक network device है जो क्या करता है, computer और computing devices को connect करता है, data को exchange करने में help करता है उन सबके बीच में. जितने भी हब होते हैं उन सब के कुछ पोर्ट्स होते हैं. आप देख सकते हो यहाँ पे ये सारे हब हैं. सो इनमें कुछ पोर्ट होते हैं जो क्या करते हैं, डिटरमाइन करते हैं कितने डिवाइसेज इसमें कनेक्ट किए जा सकते हैं. जैसे कि यहाँ पे 6, 8, 12, 24 और भी ज़्यादा आप हब्स को कनेक्ट कर सकते हैं. ये जो हब है इट कैन बी लाइक लिंक्ड टू NIC. ये जो हब है इसे हम NIC से लिंक कर सकते हैं थ्रू द RJ45 केबल. वो जो RJ45 केबल के बारे में अभी हमने पढ़ा था उससे हम इसे हब से कनेक्ट कर सकते हैं, NIC से को हब को NIC से कनेक्ट कर सकते हैं. इट प्राइमरीली ब्रॉडकास्ट द मैसेज. ये पहले जो है मैसेज को ब्रॉडकास्ट करता है, उसके बाद जो है ये इंक्रीज करता है डाटा ट्रैफिक को उस नेटवर्क पे. द इंफॉर्मेशन रिसीव्ड बाय द इंटेंडेड कंप्यूटर. जो नेटवर्क है, जो इन्फॉर्मेशन है वो उस कंप्यूटर द्वारा जो है रिसीव की जाती है एंड रिजेक्टेड बाय अदर कंप्यूटर ओवर द नेटवर्क. और जो दूसरे कंप्यूटर है वो उसे रिजेक्ट कर देते हैं. नेक्स्ट बारी आती है स्विच की. तो हियर इज अ पिक्चर ऑफ स्विच. द फंक्शन ऑफ द स्विच इज सिमिलर टू दैट ऑफ हब. सो स्विच का भी सेम फंक्शन है जैसा हब का फंक्शन है, बट इट इज़ मोर इंटेलिजेंट एज कम्पेयर टू हब. लेकिन ये जो है हब से ज़्यादा इंटेलिजेंट कहलाता है. It not only checks data packets as they arrive. ये ना सिर्फ data packets को check करता है लेकिन क्या करता है, determine करता है कहाँ क्या है इसका source और क्या है इसका destination. हर एक data pack का क्या source है और क्या ही destination है बिना उसे share करने से पहले. So switches are preferred over hubs due to their efficiency. तो हब्स की जगह पे अब आजकल क्या है, लोग स्विचेस को यूज़ कर रहे हैं क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा एफिशिएंट है. एंड इन एडिशन अ स्विच प्रिवेंट्स डेटा कोलिजन एंड रिड्यूसेस नेटवर्क कंजेशन. ये क्या करता है, डेटा कोलिजन को भी प्रिवेंट करता है और नेटवर्क में कंजेशन आया तो उसको भी ये रिड्यूस करता है एंड क्या करता है, इंक्रीज करता है नेटवर्क के परफॉर्मेंस को. नाउ द नेक्स्ट टॉपिक इज नेटवर्क आर्किटेक्चर. नेटवर्क आर्किटेक्चर रिफर्स टू द ओवरऑल फ्रेमवर्क ऑफ एन ऑर्गेनाइजेशंस कंप्यूटर नेटवर्क. सो नेटवर्क आर्किटेक्चर क्या है, ये जो पूरा मिला के जो ओवरऑल फ्रेमवर्क है किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के कंप्यूटर नेटवर्क का, उसे हम नेटवर्क आर्किटेक्चर कहते हैं. टू इस्टैब्लिश नेटवर्क कनेक्शन. नेटवर्क कम्युनिकेशन अगर आपको जो है इस्टैब्लिश करना है तो ये काफ़ी ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है कि आपके पास डिटेल व्यू होना चाहिए इन सब चीज़ों का, इन सब रिसोर्सेज का. नेटवर्क आर्किटेक्चर जो है इसमें बहुत सारी चीज़ें इंक्लूडेड हैं, जैसे कि आता है सबसे पहले हार्डवेयर कंपोनेंट्स जो कि यूज़ किए जाते हैं कम्युनिकेशन में, फिर आता है टोपोलॉजी, फिर आता है वायर्ड और वायरलेस कनेक्शन और फिर आता है प्रोटोकॉल्स. सो देर आर टू टाइप्स ऑफ नेटवर्क आर्किटेक्चर्स. दो तरीके के नेटवर्क आर्किटेक्चर्स होते हैं एंड उनके नेम यहाँ पे दिए गए हैं. पहला है पीयर टू पीयर. मीन्स ये जो नेटवर्क आर्किटेक्चर है इसमें जो है दिस इज़ द टाइप ऑफ नेटवर्क आर्किटेक्चर. ये काफ़ी ज़्यादा सूटेबल होता है छोटे एटमॉस्फेयर के लिए, छोटे एनवायरनमेंट के लिए जहाँ पे आपको ज़्यादा से ज़्यादा 10 कंप्यूटर होते हैं. ये जो जितने भी कंप्यूटर होते हैं ये सारे कनेक्ट होते हैं उस एक पर्टिकुलर नेटवर्क से इक्वल कैपेबिलिटी के साथ. ये जो कंप्यूटर्स होते हैं इन्हें जो है इनमें जो है स्पेसिफिक राइट्स होने चाहिए यूज़ और शेयर करने के लिए अवेलेबल रिसोर्सेज को. इन पीयर टू पीयर नेटवर्क अगर हम बात करते हैं पीयर टू पीयर नेटवर्क की,
तो यहाँ पे नो डेडिकेटेड नेटवर्क एडमिनिस्ट्रेटर सेंट्रल सर्वर इज यूज, यहाँ पे कोई भी सेंट्रल सर्वर यूज नहीं किया जाता। इसका मतलब ये है कि हर एक कंप्यूटर जो है एज अ सर्वर एक्ट कर सकता है और एज अ क्लाइंट भी एक्ट कर सकता है। दिस नेटवर्क इज ईजी टू सेटअप एंड इज लेस एक्सपेंसिव, ये नेटवर्क काफ़ी ज़्यादा ईजी होता है सेटअप करने में और काफ़ी ज़्यादा एक्सपेंसिव मीन्स कम एक्सपेंसिव होता है। सो दिस इज पीयर टू पीयर नेटवर्क। अगला आता है क्लाइंट सर्वर। सो ये जो नेटवर्क है इसमें जो है क्या होता है, बहुत सारे कंप्यूटर्स को जिन्हें हम क्लाइंट कहते हैं उन्हें जो कनेक्ट किया जाता है मेन कंप्यूटर से। सो बहुत सारे कंप्यूटर्स को मेन कंप्यूटर से जो है कनेक्ट किया जाता है, तो इन सब को हम क्लाइंट कहते हैं और ये जो मेन कंप्यूटर है उसे हम सर्वर कहते हैं। अब ये जो सर्वर है ये एक नेटवर्क है कंप्यूटर का जो क्या करता है, कंट्रोल करता है जितने भी कनेक्टेड कंप्यूटर्स हैं, शेयर डिवाइसेस हैं या दूसरे रिसोर्सेज, इन सब को कनेक्ट करता है। क्लाइंट जो है ये जो कंप्यूटर है ये दैट रिक्वायर रिक्वेस्ट सर्विस सच एज डेटा रिट्रीवल एंड स्टोरेज फ्रॉम द सर्वर। ये जो क्लाइंट कंप्यूटर से ये क्या करते हैं, रिक्वेस्ट करते हैं सर्विसेज को, डेटा रिट्रीवल को और स्टोरेज को सर्वर से। तो ये सारा काम सर्वर से रिक्वेस्ट करके लेते हैं। ये जो नेटवर्क है इसमें जो सर्वर है ये हमेशा टर्न ऑफ रहता है। इट रिसोर्सेज ऑन द इस सर्वर में, अगर सर्वर आपको जो है इस नेटवर्क में अगर आपको सर्वर ऑफ मिलता है तो इसके जो रिसोर्सेज होते हैं ऑन द नेटवर्क आर नॉट अवेलेबल। अगर ये ऑफ है तो इसका मतलब जो भी रिसोर्सेज है वो आपको अवेलेबल नहीं मिलेंगे। नेक्स्ट कम्स ट्रांसमिशन मीडिया। सो ट्रांसमिशन मीडिया क्या है, ये एक मीन्स है फिजिकल मटीरियल का, ये फिजिकल मटीरियल का एक मीन्स है जो क्या करता है, जो जिसे यूज़ किया जाता है डेटा को ट्रांसमिट करने के लिए बिटवीन कंप्यूटर्स, कंप्यूटर्स के बीच में। ट्रांसमिशन मीडिया को जो है क्लासिफाई किया जाता है कुछ कैटेगरीज में। अब आप देख सकते हो ट्रांसमिशन मीडिया को दो पार्ट्स में डिवाइड किया गया है, पहला है वायर ट्रांसमिशन मीडिया और दूसरा है वायरलेस ट्रांसमिशन मीडिया। सो पहला आता है वायर ट्रांसमिशन मीडिया। दिस टाइप ऑफ ट्रांसमिशन मीडिया इंक्लूड्स केबल एंड वायर्स टू ट्रांसमिट इंफॉर्मेशन। तो जैसा कि इसका नाम है वायर्ड है, इसका मतलब इसमें ट्रांसमिशन के लिए आपको क्या चाहिए, वायर्स की ज़रूरत है। तो ये क्या करता है, ये जो नेटवर्क है ये केबल्स और वायर्स को यूज़ करता है नेटवर्क मीन्स इंफॉर्मेशन को ट्रांसफ़र करने के लिए, फ्रॉम द सोर्स टू डेस्टिनेशन, सोर्स से डेस्टिनेशन तक भेजने के लिए। जो वायर है मे बी मेड अप ऑफ कॉपर, ये जो वायर है या तो कॉपर से बनते हैं या फिर दूसरे मेटल से या फिर ग्लास फाइबर्स, आपने देखा होगा आजकल फाइबर बहुत ज़्यादा चल रहा है, सो ग्लास फाइबर से भी ये बनते हैं। एंड ये जो है इंक्लूड करते हैं इलेक्ट्रिकल और लाइट सिग्नल्स को जो इन वायर से जाते हैं। ये जो केबल है ये काफ़ी ज़्यादा सेंसिटिव होते हैं नॉइस को लेके, एंड ये जो है ये डीग्रेड कर देते हैं नेट सिग्नल को जिसे हम एटेन्यूएशन कहते हैं। बहुत सारे तरीके हैं केबल्स, बहुत सारे तरीके के आपको केबल्स मिलेंगे जो यूज़ किए जाते हैं इस नेटवर्क को सेटअप करने के लिए, और उसमें से कुछ यहाँ पे दिए गए हैं। तो पहला आता है ट्विस्टेड पेयर केबल। सो ट्विस्टेड पेयर केबल जो है इसे जो है इन्वेंट किया था अलेक्जेंडर ग्राहम बेल ने 1881 में, एंड इट इज़ अ मोस्ट वाइडली यूज मीडियम ऑफ टेलीकम्युनिकेशन, सबसे ज़्यादा यूज़ किए जाने वाला मीडियम है टेलीकम्युनिकेशन का। इसमें जो आपको कॉपर वायर्स मिलेंगी जो जिन्हें यूज़ किया जाता है ट्विस्ट करके यूज़ किया जाता है पेयर्स में। जो दूसरे टेलीफोन वायर्स होते हैं उनमें आपको दो इंसुलेटेड कॉपर वायर मिलेंगे जो ट्विस्ट करके पेयर में रखे जाते हैं। कंप्यूटर नेटवर्किंग केबल कंसिस्ट ऑफ फोर पेयर ऑफ कॉपर केबलिंग। अब कंप्यूटर नेटवर्क जो है उसमें आपको चार पेयर मिलेंगे इन कॉपर केबल्स का, एंड जिसे यूज़ किया जाता है वॉइस के लिए और ऊपर से डेटा ट्रांसमिशन के लिए। तो दोनों कामों में आता है ये ट्विस्टेड पेयर केबल, आप देख सकते हो आपके सामने है। ट्विस्टेड पेयर केबल आर ऑफ टू टाइप्स। अब ये ट्विस्टेड पेयर केबल है ये भी दो तरीके के होते हैं, पहला होता है शील्डेड ट्विस्टेड पेयर केबल एंड अनशील्डेड ट्विस्टेड पेयर केबल। सो आप देख सकते हो ये शील्डेड है और ये अनशील्डेड है। सो
Unshielded twisted pair cable is a most commonly used cable in various computer networks. So, सबसे ज़्यादा ये unshielded twisted pair cable जो है use किया जाता है computers में. Next आता है coaxial cable. अब अगला है coaxial cable. This cable you may have seen at your home. So, ये जो coaxial cable है ये invent किया था English engineer थे और mathematician थे जिनका नाम था Oliver Heaviside in 1880. And the cable consists of copper and aluminium wire. So, ये जो केबल था इसमें कॉपर और एल्यूमिनियम का वायर था रैप्ड विथ एन इंसुलेटिंग लेयर ऑफ फ्लेक्सिबल मटीरियल. और इसमें आप देख सकते हैं एक इंसुलेटिंग मटीरियल से इसे रैप किया गया था. ये जो इंसुलेटिंग मटीरियल इसे सराउंड किया जाता था कंडक्टिव लेयर्स. इसके ऊपर भी लेयर्स आपको मिलते थे, कंडक्टिव लेयर्स मिलते थे जिसे शील्ड कहा जाता था. एंड विच इज फाइनली कवर्ड विथ अ थिन इंसुलेटिंग लेयर ऑन द आउटसाइड. और उसके ऊपर भी आप देख सकते हो एक दूसरा इंसुलेटिंग लेयर है जिससे इसे कवर किया जाता था. तो ये था कॉक्सियल केबल. नेक्स्ट कम्स फाइबर ऑप्टिकल केबल. अब बारी आती है फाइबर ऑप्टिकल केबल की या फिर ऑप्टिकल फाइबर केबल, दोनों ही तरीके से हम इसे कह सकते हैं. सो द ऑप्टिकल फाइबर केबल कंसिस्ट ऑफ सेंट्रल ग्लास कोर. इसमें आपको बीच में एक ग्लास का कोर मिलेगा सराउंडेड बाय सेवरल लेवल्स ऑफ प्रोटेक्टिव मटीरियल. और इसके पास आप देख सकते हो कितने सारे प्रोटेक्टिव मटीरियल्स लगाए गए हैं. ऑप्टिकल फाइबर केबल हैज़ एबिलिटी टू ट्रांसमिट सिग्नल ओवर मच लॉन्गर डिस्टेंस. इसका जो ये क्वालिटी आप कह सकते हो कि ये सिग्नल को काफ़ी लंबी दूरी तक पहुंचा सकता है. देन दोज कवर्ड बाय कॉक्सिल और ट्विस्टेड पेयर. अगर इन दोनों से कंपेयर करें तो इसकी एफिशिएंसी ज़्यादा है. इट ऑल्सो हैज़ अ कैपेबिलिटी टू कैरी इन्फॉर्मेशन एट वेरी हाई स्पीड. ये इन्फॉर्मेशन को काफ़ी ज़्यादा हाई स्पीड पर पहुँचा सकता है. और ये जो दिस कैपेसिटी ब्रॉडन्स द कम्युनिकेशन पॉसिबिलिटीज टू इंक्लूड सर्विस सच एज वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग. और ये जो इसकी जो कैपेसिटी है वो काफ़ी ज़्यादा है. ये वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग में भी हेल्प करता है. नेक्स्ट कम्स वायरलेस ट्रांसमिशन मीडिया. अब हमने वायर्ड ट्रांसमिशन मीडिया पढ़ा था जिसमें हमने बहुत सारे वायर्स और केबल्स के बारे में पढ़ा. अब हम पढ़ेंगे वायरलेस ट्रांसमिशन मीडिया. ये जो वायरलेस ट्रांसमिशन मीडिया है ये जो है वायरलेस होता है. मीन्स इसमें वायर को यूज़ नहीं किया जाता है. इट इज़ यूज टू प्रोवाइड वायरलेस नेटवर्क कम्युनिकेशन. ये वायरलेस नेटवर्क कम्युनिकेशन हमें देता है शॉर्ट डिस्टेंसेस तक देता है जैसे कि रेडियो और इंफ्रारेड सिग्नल्स. एंड इंस्टेड ऑफ नेटवर्क केबलिंग सम ऑफ द वायरलेस ट्रांसमिशन मीडिया आर ऑल्सो हियर. सो यहाँ पे कुछ वायरलेस ट्रांसमिशन मीडिया दिए गए हैं. पहला आता है रेडियो वेव ट्रांसमिशन. सो रेडियो वेव ट्रांसमिशन जो है वो क्या करता है, म्यूजिक को, कॉन्वर्सेशन को, पिक्चर को और डेटा को ट्रांसमिट करता है इनविजिबली बिना दिखे थ्रू द एयर. एयर से ट्रांसफर करता है ऑफन ओवर मिलियंस ऑफ माइल्स. काफ़ी ज़्यादा दूर तक भी, मिलियंस ऑफ माइल्स तक भी. अब ये जो रेडियो वेव है ये ट्रैवल करता है हर एक डायरेक्शन में, उस सोर्स से हर डायरेक्शन में ट्रैवल करता है. सो दैट द ट्रांसमिटर एंड द रिसीवर डू नॉट हैव टू बी केयरफुल अलाइन फिजिकली. ताकि जो सेंडर और रिसीवर है उन दोनों को अलाइनमेंट में ना बैठना पड़े. कहीं भी हो ये इंफॉर्मेशन को ट्रांसफर कर देता है. दीज आर ईजी टू जनरेट. ये काफ़ी ज़्यादा ईजी होते हैं जनरेट करने के लिए और जो है ट्रैवल कर सकते हैं लंबे डिस्टेंसेस तक और पेनेट्रेट कर सकते हैं बिल्डिंग्स को भी. बिल्डिंग्स के अंदर भी आराम से चले जाते हैं इनके कनेक्शंस. द टू कॉमन टेक्नोलॉजीज दैट यूज रेडियो फ्रिक्वेंसी. अब दो कॉमन टेक्नोलॉजीज के बारे में पढ़ेंगे जो रेडियो फ्रिक्वेंसी को यूज़ करते हैं. उन्हें हम कहते हैं ब्लूटूथ और वाईफाई, जिनकी पिक्चर्स हमने स्टार्टिंग में आइडेंटिफाई की थी. सो फर्स्ट कम्स ब्लूटूथ वायरलेस टेक्नोलॉजी. सो ब्लूटूथ ये है एक वायरलेस टेक्नोलॉजी जिसे यूज़ किया जाता है टॉक करने के लिए, इंफॉर्मेशन को शेयर करने के लिए, वॉइस म्यूजिक और वीडियोस को शेयर करने के लिए. ब्लूटूथ टेक्नोलॉजी है, इसे इन्वेंट किया था 1994 में इंजीनियर्स एरिक्सन के इंजीनियर्स ने. एंड ये एक स्वीडिश कंपनी है और इसे बनाया गया था. इट इज़ बिल्ट इनटू इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स और इसे इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स में लगाया जाता है जैसे कि मोबाइल फ़ोन हो गया, FM रेडियो हो गया, TV हो गया. ये सब क्या करते हैं, अलग अलग तरीके के रेडियो वेव्स को यूज़ करते हैं मैसेजेस को सेंड और रिसीव करने के लिए, ऑडियो और वीडियो फाइल्स को भेजने के लिए विदाउट यूजिंग वायर, बिना वायर्स के. ब्लूटूथ टेक्नोलॉजी ऑल्सो यूजेज रेडियो वेव्स. ये जो ब्लूटूथ टेक्नोलॉजी है ये रेडियो वेव्स को भी यूज़ करती है. जो बिगेस्ट डिफरेंस है बिटवीन
जो सबसे बड़ा डिफरेंस है ब्लूटूथ टेक्नोलॉजी और एफएम रेडियो या टीवी के बीच में वो है इसका डिस्टेंस। तो सबसे बड़ा जो है डिस्टेंस है वो यही है। एंड रेडियो एंड सो सबसे बड़ा जो डिफरेंस है वो यही है, रेडियो एंड ब्लूटूथ टेक्नोलॉजी एंड डिवाइसेस। रेडियो एंड टीवीज आर मेंट टू ब्रॉडकास्ट इंफॉर्मेशन टू मेनी पीपल ओवर माइल्स और किलोमीटर्स। रेडियो टीवी को क्यों यूज़ कहता है, इसलिए ताकि काफ़ी दूर तक बैठे हुए लोगों को ये ब्रॉडकास्ट दे सके जो हज़ारों किलोमीटर्स तक या माइल्स तक दूर हैं। ब्लूटूथ टेक्नोलॉजी सेंस इन्फॉर्मेशन विद इन इट्स पर्सनल स्पेस, और जो ब्लूटूथ टेक्नोलॉजी वो क्या करती है, इन्फॉर्मेशन को सेंड करती है अपने पर्सनल एरिया में, पर्सनल स्पेस में, जिसे हम पैन कहते हैं। द मैक्सिमम डेटा ट्रांसमिशन रेंज ऑफ ब्लूटूथ टेक्नोलॉजी इज 10 मीटर। जो मैक्सिमम डेटा रेंज है वो कितना है, वो 10 मीटर का है, जिसे हम 33 फीट भी कहते हैं। However, this can vary depending on factors. ये जो है चेंज होता रहता है, फैक्टर्स पे डिपेंड करता है, जैसे कि ऑब्स्ट्रक्शन हो गया, फ्रीक्वेंसी इंटरफेरेंस हो गया, या दूसरे ब्लूटूथ डिवाइसेस जो आसपास होते हैं, या जो ब्लूटूथ वर्जन्स है, इन सब पे डिपेंड करता है। अ प्रोडक्ट विद ब्लूटूथ मीन्स इट हैज़ अ पीस ऑफ हार्डवेयर एज वेल एज सॉफ्टवेयर। अगर कोई प्रोडक्ट ऐसा है जिसमें ब्लूटूथ है, तो उसमें उससे रिलेटेड एक हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर दोनों ही होता है। To connect that product with other product wirelessly, ताकि उस product को दूसरे product से बिना wire के connect किया जा सके using Bluetooth technology को use करके। Now let's move on to extra byte. The name Bluetooth comes from the name of an ancient king, Harald Baltande of Denmark. So ये जो नाम है Bluetooth, ये एक ancient king था, Harald Baltande, उनके नाम से आया है। And Bluetooth founding members include Ericsson, IBM, Intel, Nokia and Toshiba. So ये सारे founding members हैं Bluetooth technology के। Next comes Wi-Fi. Wi-Fi stands for wireless fidelity. So इसका full form wireless fidelity है and it is the name of the popular wireless networking technology. ये जो नाम, ये नाम है काफ़ी ज़्यादा popular है, wireless networking technology that uses radio wave to provide wireless high speed internet. ये क्या करता है, रेडियो वेव्स को यूज़ करता है हाई स्पीड नेटवर्क, इंटरनेट का स्पीड को प्रोवाइड करने के लिए एंड नेटवर्क कनेक्शंस को प्रोवाइड करने के लिए। वाईफाई नेटवर्क यूज रेडियो टेक्नोलॉजी, ये जो वाईफाई नेटवर्क है ये रेडियो टेक्नोलॉजी को यूज़ करते हैं, प्रोवाइड करते हैं सिक्योर, रिलायबल और फास्ट वायरलेस कनेक्टिविटी। नेक्स्ट कम्स इंफ्रारेड टेक्नोलॉजी। इंफ्रारेड टेक्नोलॉजी इज यूज टू सेंड डॉक्यूमेंट्स फ्रॉम पोर्टेबल कंप्यूटर टू प्रिंटर्स। ये जो टेक्नोलॉजी से यूज़ किया जाता है डॉक्यूमेंट्स को सेंड करने के लिए पोर्टेबल कंप्यूटर से प्रिंटर्स तक, और ये कनेक्ट करते हैं होम एंटरटेनमेंट सिस्टम को, एक्सचेंज करते हैं इंफॉर्मेशन बिटवीन कंप्यूटर, सेलफोन्स एंड फैक्सेस, इन सब के बीच में क्या करते हैं, ये इंफॉर्मेशन को एक्सचेंज करते हैं। जो द कम्युनिकेशन रेंज ऑफ द डिवाइसेस कम्युनिकेटिंग थ्रू इंफ्रारेड वेव्स इज वेरी लिमिटेड। ये जो कम्युनिकेशन रेंज है इन डिवाइसेस के बीच में वो काफ़ी ज़्यादा कम है। ये जो वेव्स हैं ये कैन नॉट पेनेट्रेट वॉल, ये वेव्स जो है वॉल्स के दूसरे पार्ट में नहीं जा सकते, मीन्स वॉल्स के थ्रू नहीं जा सकते हैं, या कोई और अगर ऑब्स्ट्रक्शन आ गया इसके बीच में तो ये भी ये वर्क नहीं करेगा। सो इसमें क्या है, एक फिजिकल बैरियर है, मीन्स जो पर्सन शेयर कर रहा है या जो पर्सन रिसीव कर रहा है, उन दोनों को एक फिजिकल एक फॉर्मेशन में बैठना होगा, एक दूसरे के पास बैठना होगा, एंड देन ओनली दिस सिस्टम विल वर्क। सो ये जो टेलीविजन हो गया, ये जो रिमोट कंट्रोल हो गया, ये क्या है, कनेक्टेड होते हैं इंफ्रारेड वेव से। आपने जब टीवी ऑन करा था, आप रिमोट में बटन दबाते हो, तो ये दोनों किससे कनेक्टेड होते हैं, ये दोनों इंफ्रारेड से कनेक्टेड होते हैं। नेक्स्ट कम्स माइक्रोवेव ट्रांसमिशन। सो फॉर लॉन्ग डिस्टेंस कम्युनिकेशन माइक्रोवेव रेडियो ट्रांसमिशन इज वाइडली यूज एज एन ऑल्टरनेटिव टू अ कोएक्सियल केबल। तो कॉक्सल केबल के अल्टरनेशन में ये जो माइक्रोवेव ट्रांसमिशन है इसे यूज़ किया जाता है लॉन्ग डिस्टेंसेस के लिए। इसका जो मेन एडवांटेज है वो है कि इट ट्रांसमिट्स द डेटा थ्रू अ बिल्डिंग अ टावर, इट्स चीपर देन लेइंग अ केबल, मींस केबल आपको ले नहीं करना पड़ेगा और आराम से आप इस नेटवर्क को यूज़ कर सकते हो, तो ये काफ़ी ज़्यादा चीप है। माइक्रोवेव कैन पास थ्रू अर्थ एटमोसफेयर ईजिली, ये अर्थ के एटमोसफेयर से भी ईजिली पास ऑन कर सकता है
और इसे यूज़ किया जाता है ट्रांसमिट करने के लिए इन्फॉर्मेशन बिटवीन सैटेलाइट एंड अर्थ बेस स्टेशन। सो अर्थ का एक बेस स्टेशन है, वहाँ से सैटेलाइट जो अर्थ से बाहर है, एटमॉस्फेयर से बाहर है, वहाँ तक कनेक्शन इस माइक्रोवेव ट्रांसमिशन के थ्रू ही किया जाता है। नेक्स्ट कम्स नेटवर्क टोपोलॉजी एंड configuration. So it is necessary that the computer that are to be connected must access to the same network sharing resource. तो ये ज़्यादा काफ़ी ज़्यादा important है कि जो भी computers हैं जिन्हें connect किया जा रहा है उनमें क्या होना चाहिए, access होना चाहिए same network sharing resource का। Let's learn how a network is created. तो चलिए पढ़ते हैं कैसे network को create किया जाता है। To understand this, first you need to know about the topology or configuration. इसे जानने के लिए पहले आपको topology या configuration क्या होता है ये जानने की जरूरत है। So network topology refers to the systematic description of various components of the network. So network topology क्या है, ये है एक systematic description किसका, of many components. ये network topology जो है ये है एक systematic डिस्क्रिप्शन बहुत सारे कंपोनेंट्स का किसी भी नेटवर्क में, जैसे कि नोड्स हो गए, लिंक्स हो गए, पेरिफेरियल्स हो गए या फिर बहुत सारे दूसरी चीज़ें हो गए। इट डिटरमाइंस हाउ डेटा फ्लोज विद इन अ नेटवर्क, ये बताता है कैसा डेटा फ्लो करता है एक ही नेटवर्क में, इरिस्पेक्टिव ऑफ इट्स फिजिकल स्ट्रक्चर, अपने फिजिकल स्ट्रक्चर के बावजूद। The most commonly known network topologies are given below. अब यहाँ पे कुछ network topologies दिए गए हैं, let's find out what are they. पहला है point to point, जिसे PTP topology कहा जाता है। It is the simplest and the most conventional model of topology. ये काफ़ी ज़्यादा simple और सबसे ज़्यादा convenient model है topology का। और इस topology में दो nodes जो है use किए जाते हैं जो directly link होते हैं एक दूसरे से। फॉर एग्जाम्पल एक कंप्यूटर सिस्टम है, उसे डायरेक्टली कनेक्ट किया जा रहा है प्रिंटर से, एंड इन दिस नेटवर्क अ डेडिकेटेड लिंक इज फॉर्म बिटवीन टू डिवाइसेस। तो अब क्या हुआ, इसमें जो है दोनों डिवाइसेस के बीच में जो है एक लिंक फॉर्म हो गया, दैट इज द सेंडर एंड द रिसीवर। कौन है ये, ये सेंडर है और दूसरा रिसीवर है। इट इज फास्टर एंड मोर रिलायबल, ये काफ़ी ज़्यादा फास्ट होता है, रिलायबल होता है। For there is a direct connection between the devices. क्यों reliable है, क्यों ये safe है, क्योंकि ये जो दोनों devices है एक दूसरे से interconnected हैं, directly connected हैं। ये जो network है इसे use किया जाता है small areas में, छोटी छोटी जगहों में जहाँ पर computer जो है are of close proximities. Next is bus topology. आप देख सकते हो ना bus topology की picture कैसी है। अब इस जो नेटवर्क है इसमें क्या होता है, जितने भी डिवाइसेस कनेक्टेड होते हैं लीनियर केबल के थ्रू, मींस एक पर्टिकुलर लाइन में। तो आप ये देख सकते हो बीच की लाइन है, अब ये बीच की लाइन आप कह सकते हो नेटवर्क है, उसमें जितने भी है नेटवर्क वो एक लीनियर केबल के थ्रू कनेक्टेड है, जो एक बस या फिर ट्रंक बनाते हैं, ट्री का ट्रंक ऐसे ही तो होता है। सो द बस एक्ट एज द बैकबोन ऑफ दिस नेटवर्क, ये जो बस है ये इस नेटवर्क का बैकबोन की तरह वर्क करता है। ये जो टॉपोलॉजी है ये काफ़ी ज़्यादा सिंपल होती है, जो कनेक्ट करती है बहुत सारे डिवाइसेस को एक साथ, एंड इसे यूज़ किया जाता है थ्रू कनेक्शन ऑफ केबल्स, केबल के कनेक्ट करके इसे यूज़ करते हैं। ये जो नेटवर्क है ये काफ़ी ज़्यादा ईजी होता है, इनएक्सपेंसिव होता है और इम्प्लीमेंट करता है छोटे छोटे नेटवर्क्स को। इस टोपोलॉजी में क्या होता है, वन ऑफ द कंप्यूटर्स इन द नेटवर्क एक्ट एज अ सर्वर, इस टोपोलॉजी में एक जो कंप्यूटर है वो एज अ सर्वर काम करता है और प्रोवाइड करता है डेटा अपने क्लाइंट्स को। द एडवांटेज ऑफ दिस नेटवर्क इज दैट वन कंप्यूटर सिस्टम ब्रेक्स डाउन इट डज नॉट अफेक्ट द अदर सिस्टम, अगर इस सिस्टम में एक भी नेटवर्क खराब हो जाता है, मीन्स एक भी कंप्यूटर खराब हो जाता है तो उसका इफेक्ट दूसरे नेटवर्क पे नहीं पड़ेगा, दूसरे कंप्यूटर पे नहीं पड़ेगा, तो ये इसका एक पॉजिटिव पॉइंट है। However, if the main cable fails, the entire network becomes unusable. अगर मान लीजिए जो main network है, main cable है, वही fail हो गया तो क्या होगा, network जो है नहीं काम करेगा, means कोई भी काम नहीं कर पाएगा। अगला आता है ring topology. तो आप देख सकते हो ring topology में कैसे networks जो है आपस में जुड़े हुए हैं। इस topology में जितने भी nodes हैं network में वो एक दूसरे से connected होते हैं फॉर्म में, किस फॉर्म में, रिंग के फॉर्म में। जितने भी नोड्स हैं वो लिंक होते हैं दो अदर नोड से, फॉर्मिंग अ सिंगल कंटीन्यूअस पाथवे, जो कि एक सिंगल कंटीन्यूअस पाथवे बनाते हैं सिग्नल के लिए।
इन दिस नेटवर्क डेटा ट्रेवल्स इन अ सर्कुलर मैनर, और इस नेटवर्क में क्या होता है, डेटा जो एक सर्कुलर मैनर में ट्रैवल करता है. रिंग शेप नेटवर्क ऑफ अ हाई बैंडविड्थ, ये जो रिंग शेप नेटवर्क है ये काफ़ी बड़ा, काफ़ी ज़्यादा बैंडविड्थ को ऑफर करता है और ये काफ़ी ज़्यादा बड़े एरिया में लग सकता है. ये जो टोपोलॉजी है ये जो है लूज़ करता है अपनी पॉपुलरिटी को. क्यों? क्योंकि ये जो ऑफर करता है यूनिडायरेक्शनल डेटा फ्लो. एंड लाइक बस टोपोलॉजी, इन रिंग टोपोलॉजी टू एडिशन एंड रिमूवल ऑफ सिस्टम कुड कॉज नेटवर्क डिस्ट्रप्शन. तो मान लीजिए इसमें रिंग टोपोलॉजी, बस टोपोलॉजी की तरह अगर इसमें हम जो नेटवर्क को ऐड या रिमूव करते हैं तो पूरा ही नेटवर्क डिस्ट्रप्ट हो जाता है. तो ये इसका एक ड्रॉबैक है. मोर ओवर अ सिंगल ब्रेक इन द कनेक्शन को डिस्टर्ब द एंटायर नेटवर्क. अगर एक जगह भी कहीं कमी आ गई तो पूरा नेटवर्क खराब हो जाएगा. तो ये भी इसका एक ड्रॉबैक है. नेक्स्ट आता है स्टार टोपोलॉजी. सो इन दिस टाइप ऑफ स्ट्रक्चर ऑल द डिवाइसेज आर कनेक्टेड टू द सेंट्रल डिवाइस विच एक्ट एज अ हब. सो अब इसमें क्या होता है, जितने भी डिवाइसेज है सब जो है हब से कनेक्टेड होते हैं जो कि बीच में होता है. एंड जितने भी डिवाइसेज है वो लिंक करते हैं सेंट्रल हब से अलग अलग सेपरेट कनेक्शन से. एंड दस रिक्वायर मोर कनेक्शन, जिसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा कनेक्शन की ज़रूरत पड़ती है इसमें. लेकिन जो बेनिफिट है इसको यूज़ करने का वो ये है कि इट यूजेस सेपरेट कनेक्शंस एंड दैट इज़ व्हाई देर इज़ अ कनेक्शन फेलियर इट वुड अफेक्ट ओनली द फंक्शनिंग ऑफ द सिंगल सिस्टम. तो यहाँ पे ये फ़ायदा है कि क्योंकि सब अलग अलग नेटवर्क मीन्स अलग अलग केबल से कनेक्टेड हैं तो क्या होगा इसमें जो है, मान लेते हैं अगर एक भी सिस्टम खराब होता है, फेल होता है, तो दूसरे सिस्टम को वो उसका कोई भी फर्क नहीं पड़ेगा. सो अनलाइक द बस एंड द रिंग टोपोलॉजी नो डिस्ट्रप्शन इज कॉज. जैसे कि बस और रिंग टोपोलॉजी में डिस्ट्रप्शन हो जा रहा था एक के फेल होने पे, यहाँ पे ऐसा कुछ भी नहीं है. एंड इफ यू ऐड और रिमूव द सिस्टम और रिमूव द नेटवर्क देन ऑल्सो देर इज नो डिफरेंस. Hence, all the information and data first goes to the central device. जो भी data है, जो भी information है, वो पहले central device पे जाती है, जिसे हम hub या फिर switch कहते हैं, and then to the respective system, और फिर दूसरे systems में जाती है. इसलिए hub या फिर switch क्या करता है, control करता है network communication को. Since all the data passes through the central device, क्योंकि सारे जो data है वो central device में जा रहे हैं, it increases the threat of a single point failure. तो हो सकता है एक सिंगल पॉइंट भी फेल हो सकता है इसमें, जिसकी वजह से क्या होगा, जो हब है या फिर जो सेंट्रल डिवाइस है वो फेल हो सकता है और जो पूरा नेटवर्क है वो नीचे जा सकता है. अ ट्री टोपोलॉजी कनेक्ट्स अ स्टार नेटवर्क टू अनदर स्टार नेटवर्क. ट्री टोपोलॉजी क्या करता है, एक स्टार नेटवर्क को दूसरे स्टार नेटवर्क से कनेक्ट करता है. इसलिए ट्री टोपोलॉजी जो है इसे फॉर्म किया जाता है ग्रुप्स में. स्टार नेटवर्क कवर्ड टू अ बस and therefore this topology is also called star bus. इसे जो है star bus भी कहा जाता है. In this topology the main cable that connects two star topology, इस केस में क्या होता है, जो main cable है वो connect करता है दो star topology network को. and then if the main cable that connects the two star topology network fail, then those two network would not be able to communicate with each other. अब इस केस में क्या होता है, इस टोपोलॉजी में अगर मेन जो केबल है जो कनेक्टेड होता है इस स्टार टोपोलॉजी में, अगर उसका नेटवर्क फेल हो जाता है तो दोनों में से कोई भी नेटवर्क काम नहीं करेगा. एंड हाउ एवर द सिस्टम ऑन इंडिविजुअल स्टार टोपोलॉजी विल स्टिल बी एबल टू कम्युनिकेट इंटरनली. लेकिन जो इंडिविजुअल सिस्टम है यहाँ पर वो अपने आप में कम्युनिकेट कर सकता है. इन ट्री टोपोलॉजी द एक्सपेंशन ऑफ नेटवर्क इज ईजी. ट्री टोपोलॉजी में जो नेटवर्क का एक्सपेंशन है वो काफ़ी ज़्यादा इजी होता है. हाउएवर द मेंटेनेंस बिकम्स डिफिकल्ट, और इसीलिए यहाँ पे जो मेंटेनेंस है वो काफ़ी ज़्यादा मुश्किल हो जाता है. नेक्स्ट कम्स मेश टोपोलॉजी. इन दिस टोपोलॉजी ईच नोड हैज़ अ पॉइंट टू पॉइंट लिंक. इस टोपोलॉजी में जितने भी नोड्स हैं उनमें पॉइंट टू पॉइंट लिंक होता है एक दूसरे के साथ. अ सिंगल कंप्यूटर डज नॉट एक्ट एज अ सर्वर. यहाँ पे जो सिंगल कंप्यूटर होता है वो सर्वर की तरह वर्क नहीं करता. इस नेटवर्क में जितने भी नोड हैं नॉट ओनली सेंड इट्स ओन सिग्नल, ये अपने खुद के सिग्नल नहीं भेजते, बल्कि बट ऑल्सो रिले डेटा फ्रॉम अदर नोड्स, ये दूसरे नोड से भी डेटा को भेजते हैं. दिस नेटवर्क इज ऑल्सो नोन एज मेशनेट, और इस
नेटवर्क को हम मेश नेट भी कहते हैं। आप देख सकते हो नेट की तरह कैसे ये स्प्रेड आउट है। इट प्रोवाइड्स डेटा सिक्योरिटी एंड प्राइवेसी सिंस डेटा इज ट्रांसमिटेड थ्रू डिक्लाइन डेडिकेटेड चैनल। ये जो नेटवर्क है ये क्या करता है, डेटा सिक्योरिटी और प्राइवेसी भी देता है, क्योंकि यहाँ पे जो भी डेटा ट्रांसमिट हो रहा है वो एक सिक्योर डेडिकेटेड चैनल से जा रहा है। एंड इट कैन ऑल्सो मैनेज अ हाई ट्रैफिक डेटा ट्रैफिक, और ये भी काफ़ी ज़्यादा अमाउंट में डेटा ट्रैफिक को मैनेज कर पाता है। नेक्स्ट कम्स नेटवर्क सिक्योरिटी। इट्स इम्पॉर्टेंट टू सिक्योर डेटा एंड रिसोर्सेज फ्रॉम अनऑथराइज एक्सेस एंड मिसयूज। ये जो है काफ़ी ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है डेटा को सिक्योर करने के लिए, रिसोर्सेज को सिक्योर करने के लिए अनऑथराइज यूज एक्सेस से या फिर मिसयूज से, मींस कोई भी इसका मिसयूज नहीं कर सकता है। सो इसलिए जो है नेटवर्क सिक्योरिटी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। देयरफॉर इट इज़ एडवाइजेबल टू प्रोटेक्ट योर डेटा एंड सिक्योर द नेटवर्क। इसलिए हमें क्या करना चाहिए, अपने डेटा को सिक्योर करना चाहिए, प्रोटेक्ट करना चाहिए। आप जो पर्पज़ है नेटवर्क सिक्योरिटी का वो है क्या है, इन्फॉर्मेशन को सिक्योर रखना किसी भी पर्सनल मीन्स इंडिविजुअल के लिए या फिर किसी ऑर्गेनाइजेशन के लिए, और प्रोटेक्ट करना कंप्यूटर को अपने नेटवर्क से फ्रॉम एन अटैक, किसी भी अटैक से। देर आर वेरियस मेथड्स टू कीप योर नेटवर्क सिक्योर। नेटवर्क को सिक्योर करने के लिए बहुत सारे तरीके दिए गए हैं, उनमें से कुछ यहाँ पे दिया गया। पहला है एक्सेस कंट्रोल। इट इज़ यूज टू ब्लॉक अनऑथराइज यूजर। अनऑथराइज को यूजर्स को ब्लॉक करने के लिए एक्सेस कंट्रोल काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। फिर आता है एप्लीकेशन सिक्योरिटी। इट ऑल्सो ऑलवेज प्रोवाइड्स एप्लीकेशन स्टोर्ड इन द कंप्यूटर सिस्टम। ये क्या करता है, कंप्यूटर सिस्टम में जो एप्लीकेशन है उसे ही इट ऑलवेज प्रोटेक्ट द एप्लीकेशन। ये हमेशा एप्लीकेशन को प्रोटेक्ट करता है जो कंप्यूटर सिस्टम में है। नेक्स्ट है डेटा लॉस प्रिवेंशन। सो देयर इज ऑलवेज अ फियर दैट एनी मेंबर ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन में सेंड और अपलोड अनसेंसिटिव इन्फॉर्मेशन। सो ऐसा हो सकता है कि कोई भी मेंबर जो हो सकता है उस ऑर्गेनाइजेशन का, वो कभी भी क्या कर सकता है, सेंसिटिव इन्फॉर्मेशन को भेज सकता है आउटसाइड द नेटवर्क, नेटवर्क के बाहर। दिस कैन बी स्टॉप्ड बाई डेटा लॉस प्रिवेंशन। ये जो है डेटा लॉस प्रिवेंशन की वजह से रोका जा सकता है। नेक्स्ट कम्स फायरवॉल। सो फायरवॉल क्या है, ये एक सिक्योरिटी सिस्टम है जो प्रोटेक्ट करता है कंप्यूटर को अनऑथराइज एक्सेस से ओवर ए नेटवर्क। द फायरवॉल कैन बी इम्प्लीमेंटेड यूजिंग हार्डवेयर। इसे जो है हार्डवेयर के और सॉफ्टवेयर के थ्रू इम्प्लीमेंट किया जा सकता है या फिर दोनों के ही कॉम्बिनेशन से। फायरवॉल क्या करता है, ये कुछ रूल्स को फॉलो करता है जो डिटरमाइन करता है कि डेटा जो है जो एंटर किया है वो दैट डिटरमाइंस विच डेटा कैन एंटर और लीव द नेटवर्क। जो ये बताता है कि कौन सा डेटा जो है एंटर किया जा सकता है या फिर कौन सा डेटा लीव कर सकता है उस नेटवर्क को। नाउ चिल्ड्रन लेट्स रिवाइज वॉट एवर वी हैव लर्न हियर। लेट्स मूव ऑन टू लेट्स रिवाइंड। So when a network, when a number of computers are connected in order to communicate and share information, they form a network and this is defined as computer network. Intranet refers to network that is private to an organization, and internet network is open to all, anyone can easily connect to it. A PAN allows communication among devices such as a personal computer, mobile phone, digital camera, personal digital assistants, tablet and so on. In LAN, two or more computers are and peripheral devices are connected within a room, building, small campus. LAN covers an area of a few kilometers and usually link the devices in that area with the Wi-Fi. MAN is a large network that LAN and it connects computing devices which are located at geographical separate areas within the same city or metropolitan area. A WAN connects two or more computers located at distant locations. They are interconnected through telecommunication and satellite signals. Network Interface Card, which is NIC, provides an interconnection between the network and the computers or nodes. And hub is a network device which connects computers and computing devices to exchange data between them. So this was all that we have learned in the chapter, children. Now let's move on to book exercise, which is check yourself. So here the A exercise is tick the correct option. So here the first one is dash is not an advantage of networking. So which one is Not an advantage of networking. Networking का क्या एक एडवांटेज नहीं है. So being cost effective or being very expensive. So being
very expensive is not an advantage of networking. Next, second one, dash computer network is built using USB cable. कौन सा कंप्यूटर नेटवर्क है जिसे बनाया जाता है USB केबल के थ्रू? इट इज PAN, पर्सनल एरिया नेटवर्किंग. सो नाउ डू द रेस्ट क्वेश्चन चिल्ड्रेन योरसेल्फ. नाउ लेट्स मूव ऑन टू फिल इन द ब्लैंक्स व्हिच इज बी एक्सरसाइज ऑफ ए बुक. फर्स्ट क्वेश्चन ओवर हियर इज नेटवर्क आर्किटेक्चर रिफर्स टू ऑल द ओवरऑल फ्रेमवर्क ऑफ एन ऑर्गेनाइजेशंस कंप्यूटर नेटवर्क. एंड द सेकेंड वन इज most computer motherboards usually have inbuilt network interface called. So do the rest three questions, question number 3, 4, 5 yourself. Now let's move on to true or false. Write true or false for the following statements. So first one is Bluetooth is used to form a wireless personal area network. It's true. Notes and have the Now the second one is notes and hub have the same function. This is false. The rest questions are your homework. Do them yourself. Now children, let's move on to D exercise, which is write down the full form of the following. So here the first is PAN. So the full form of PAN is personal area network. And the second one is WAN. The full form of WAN is wide area network. Rest questions are your homework. Do them yourself. Now let's move on to E exercise, which is answer the following questions. Here the first one is what is a computer network? So a number of computers are connected to each other and this forms a computer network. Next, second one, explain in brief the client server architecture. So several computers are known as client are connected to the main network, which is called the server, and this is client server architecture. Like this children, you have to do the rest of the questions yourself. So children, with this we have completed the chapter. I hope it's clear to you. I'll be waiting for you with a new video. Till then, stay tuned and thanks for watching.